Hello everyone, myself Mukesh Kumar Tiwari from LPM Public School. Dear student, today we will start a very important topic for you, and topic name is the atomic models. As you know that before this we already talked about for how the three fundamental particles, that is electron, proton and neutron, are discovered and what is the historical background, or you can also say that the experimental evidences in the support for the existence of these three fundamental particles. Now we start a very important topic. Topic name is atomic models. Atomic model. And you know what is the need for this topic, because by considering this topic we can easily predict the position of the three fundamental particles, that is the electron, proton and neutron, inside the atom. So we need for the atomic model, that is also known as the structure of atom. Here atomic model are broadly classified into two part, first one is known as classical atomic model, classical atomic model, and the second one is known as modern atomic model. Clear? This modern atomic model is also known as quantum mechanical model of atom. Clear? And this classical atomic model is are of four types. The first one is the Thomson model or watermelon model. Clear? And this model is given by J.J. Thomson in 1904. In some book it is also given in 1898. Clear? So the first atomic model is introduced by or given by the J.J. Thomson in 1904, that is just after the discovery of the electron. The second model is the Rutherford nuclear model. Rutherford nuclear model, and this model is given by Ernest Rutherford in 1911. Next, third one is the Bohr model. Bohr model is given by Niels Bohr in 1913. And last one is the Sommerfeld model. And this model is also given in 1930. Clear? So these four classical model, first of all, that is the classical atomic model, we have to consider, in which Thomson model given by J.J. Thomson in 1904, Rutherford model, nuclear model given by Ernest Rutherford in 1911, then Bohr model given by Niels Bohr in 1913, and Sommerfeld model given by Sommerfeld in 1913.
And after this all, the modern atomic model has been introduced, which is also considered as the quantum mechanical model of the atom. That means recently, which we considered, clear? Recently, which we considered, it is quantum mechanical model of atom, and this quantum mechanical model of atom is given by Irwin Schrödinger. Irwin Schrödinger in 1926. Clear? So, in atomic model, we have to consider these all one by one. Okay? चलिए, ये आप जो देख रहे हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, और समझ लीजिए कि इस पूरे चैप्टर का एक जो समराइज पोर्शन है वो यही है, क्योंकि यहीं से हम लोग अलग अलग चीजों को कंसीडर करेंगे. सबसे पहले क्लासिकल एटॉमिक मॉडल, थॉमसन मॉडल, रदरफोर्ड मॉडल, ये सब सक्सेसिव ऑर्डर में है. यानी सबसे पहले कौन सा मॉडल आया, ठीक है, उसके बाद, यानी पहले थॉमसन, फिर रदरफोर्ड, फिर बोर, फिर सोमरफेल्ड, उसके बाद क्वांटम मैकेनिकल मॉडल आया. यानी एक सक्सेसिव ऑर्डर में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है ना. और लास्ट में जो मॉडर्न एटॉमिक मॉडल है, जिसको श्रोडिंगर ने दिया था 1926 में, वही जाकर एक बेस बनाया गया एटम के कॉन्सेप्ट को, या एटॉमिक ऑर्बिटल्स को लेकर एक बेस बनाया. जो बेस बनाने का काम किसने किया, इस मॉडल ने. लेकिन आप ये नहीं कह सकते तो इसका मतलब क्या सबका सब क्लासिकल एटॉमिक मॉडल जो है वो गलत है. नहीं, इनिशिएशन पॉइंट सबका अपना अपना कंट्रीब्यूशन रहा है. इनका अपना कंट्रीब्यूशन है, इनका अपना है, इनका अपना है. सब लोग अपनी अपनी बातों को रखते चले गए, और हम लोग धीरे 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 एक नए कॉन्सेप्ट की तरफ बढ़ते चले गए, ठीक है ना. अब हम बात करते हैं सबसे पहला जो मॉडल है. यहाँ केवल आपको समझना है, चूंकि आपको जो मेन कड़ी है वहां से हम ज्यादा आपको फोकस करेंगे, यहां आपको केवल समझना है, ठीक है ना. सबसे पहला जो मॉडल है वो थॉमसन का था. थॉमसन मॉडल इसीलिए कहते हैं, और थॉमसन मॉडल को हम वाटरमेलन मॉडल भी कहते हैं. और इस मॉडल को 1904 में जे.जे. थॉमसन ने इंट्रोड्यूस किया. अब भाई थॉमसन के दिमाग में ऐसी बात कहां से आ गई कि इन्होंने एक मॉडल समझा दिया. भाई उन्होंने कहीं ना कहीं से सपना तो देखा नहीं था. उन्होंने डाल्टन के पास्टुलेट्स को कंसीडर किया. डाल्टन के पास्टुलेट्स में ये बताया गया था कि मैटर का सबसे छोटा जो पार्ट है, द स्मॉलेस्ट पार्ट ऑफ द मैटर इज एटम. द स्मॉलेस्ट पार्ट ऑफ द मैटर इज एटम. और इस तरीके से ये डाल्टन के कुछ इंपॉर्टेंट पास्टुलेट्स को कंसीडर करने के बाद, डाल्टन के कुछ इंपॉर्टेंट पास्टुलेट्स को कंसीडर करने के बाद, यहाँ पर थॉमसन वॉज एबल टू एक्सप्लेन हिज मॉडल. क्लियर? थॉमसन अपने मॉडल को एक्सप्लेन करने में सफल हो गए, ठीक है ना. अब उन्होंने कौन कौन से पॉइंट्स वहां से कंसीडर किए. सबसे पहला पॉइंट था कि मैटर का सबसे छोटा जो पार्ट है, द स्मॉलेस्ट पार्ट ऑफ द मैटर विच इज नोन एज एटम, ये एटम जो होता है ये स्फेरिकल इन शेप होता है. स्फेरिकल शेप, यानी ये स्फेरिकल शेप का होता है. और जिस समय थॉमसन अपने मॉडल को समझा रहे थे, उस समय इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की डिस्कवरी के बारे में पता चल चुका था. यानी थॉमसन के मॉडल के समय इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन दो चीजों के बारे में पता चल चुका था. और पहला कॉन्सेप्ट तो ये था कि एटम स्फेरिकल है. दूसरा जो है, दूसरा ये बताया कि एटम जो होता है वो न्यूट्रल होता है. एटम जो होता है वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है.
तो इन दो बातों को ध्यान में रखते हुए थॉमसन ने अपने मॉडल को समझाया, ठीक है ना। अब उनको ये बताना था कि एटम को स्फेरिकल शेप में दिखाना है, तो स्फेरिकल शेप हम या तो हम किसी प्लम पडिंग मॉडल का एग्जांपल, ठीक है ना, क्योंकि वो स्फेरिकल शेप का होगा, और उसमें हमें इलेक्ट्रॉन को दिखाना है और प्रोटॉन को दिखाना है, जिसमें से इलेक्ट्रॉन निगेटिवली चार्ज है और प्रोटॉन पॉजिटिवली चार्ज है, और इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन एक दूसरे के करीब में हैं, एक दूसरे के क्लोजर हैं, तभी जाकर पूरा का पूरा एटम जो होगा वो क्या होगा, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होगा। तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए थॉमसन ने अपने मॉडल को समझाया, और जैसा कि आप जानते हो कि ये जो प्लम है, प्लम जो है स्फेरिकल शेप का होता है और इसमें एक वाइट क्रीमी लेयर होता है जिसको उन्होंने नाम दिया क्या, ये है प्रोटॉन, दैट इज द पॉजिटिव पार्ट, ये है प्रोटॉन, पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल इसको कह सकते हैं, और इसी में जगह जगह रेजिन दिखा दिया, जगह जगह रेजिन दिखा दिया, और इस रेजिन को इन्होंने क्या कहा, इस रेजिन को इन्होंने कहा कि ये हमारा इलेक्ट्रॉन है, यानी निगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज एक दूसरे में इम्बेडेड फॉर्म में है। इस मॉडल से, प्लम पडिंग मॉडल से इन्होंने एक्सप्लेन करने की कोशिश किया। ऐसे ही उन्होंने वाटरमेलन को, अगर हम वाटरमेलन को दो इक्वल हाफ में अगर हम कट कर दें, ठीक है ना, तो वाटरमेलन में आपको देखते हो कि दो तरह का, एक हमारा रेडिश पार्ट होता है जो एडिबल होता है, और उसी में ब्लैक सीड जो होता है वो एम्बेडेड फॉर्म में होता है, ये रेडिश पार्ट है जो, और इसी में ब्लैक सीड जो होता है वो एम्बेडेड होता है जगह जगह, क्लियर है ना। तो इन्होंने रेडिश पार्ट को बताया कि ये पॉजिटिव पार्ट हो जाएगा, और ये जो सीड है, ये सीड जो है ये निगेटिव पार्ट हो जाएगा, क्लियर है ना। यानी इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन को इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल करने के लिए उन्होंने वाटरमेलन का कॉन्सेप्ट लिया और प्लम पडिंग मॉडल का कॉन्सेप्ट लिया। लेकिन सबसे जरूरी बात यहाँ पर ये है कि हमारा साइंस जो है वो तीन चीज़ों पे निर्भर करता है, कब, क्यों, कैसे, वाई, क्लियर, व्हेन एंड हाउ। अगर ये तीन चीज़ों का हमें जवाब मिल जाए तो समझिए हमारा जो भी एक्सपेरिमेंट है वो सही है। थॉमसन ने ये सारी चीज़ों को तो एक्सप्लेन कर दिया, लेकिन उनके इन सारी बातों को कहीं से भी एक्सपेरिमेंटल सपोर्ट नहीं था, ठीक है ना। और बिना किसी एक्सपेरिमेंटल सपोर्ट के, जैसे मान लीजिए अगर आपसे कह दिया जाए कि आप कोरोना पॉजिटिव हो, तो इसके लिए आपके पास एविडेंस क्या होना चाहिए कि आपका कोरोना जो कोविड टेस्ट पॉजिटिव होना चाहिए, दैट इज आप एक एविडेंस दे रहे हो और एविडेंस से वो चीज़ क्लियर कर रहे हो। तो थॉमसन ने सारी चीज़ें तो बता दी, लेकिन सबसे ज़रूरी जो चीज़ थी वो बता ही नहीं पाए, उनके पास एज ए डॉक्यूमेंट कुछ था ही नहीं, एज ए एविडेंस था ही नहीं कि वो अपने इस मॉडल को कोई सपोर्ट दे पाए। तो ऐसे में इनका ये मॉडल जो था वो यहीं जाकर फ्लॉप हो गया, यहीं जाकर स्टॉप हो गया, ठीक है ना। अब इनके मॉडल की कमियां यहाँ, पहली कमी क्या थी कि इसके लिए कोई एक्सपेरिमेंटल सपोर्ट नहीं था। दूसरी कमी इनकी ये थी कि जब रदरफोर्ड का मॉडल आया, जब रदरफोर्ड ने अपने मॉडल को एक्सप्लेन किया, तो इनकी कमी दूसरों को नज़र आनी शुरू हो गई। क्यों? क्योंकि पहले तो ये सर्वश्रेष्ठ थे, ये जो कह दिए वही सही था, लेकिन जब इनके बाद दूसरा कोई आया, जैसे रदरफोर्ड आ गए, तो रदरफोर्ड ने जो बताया उसके पीछे उन्होंने एविडेंस भी दिया, और एविडेंस को कंक्लूजन लेकर इनके इस मॉडल को डिस्कार्ड कर दिया गया। लेकिन स्फेरिकल शेप का कॉन्सेप्ट और इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल, जो न्यूट्रल का कॉन्सेप्ट है वो इन्होंने ही बताया, और सबसे पहले इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन को अरेंज करने का तरीका भी इन्होंने ही समझाया, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग बात करेंगे दूसरा जो मॉडल है वो है रदरफोर्ड न्यूक्लियर मॉडल, आइए उसकी बात करते हैं।
अब थोड़ा सा हम लोग बात करेंगे जो रदरफोर्ड न्यूक्लियर मॉडल है, रदरफोर्ड न्यूक्लियर मॉडल। इस मॉडल को रदरफोर्ड मॉडल नॉट डायरेक्ट करके इसको नाम दिया गया है रदरफोर्ड न्यूक्लियर मॉडल। तो इसका मतलब ये है कि रदरफोर्ड जब अपने मॉडल को समझा रहे थे तो उनको एक नई चीज पता चल गया, यानी कर रहे थे कुछ और साथ में मिल गया कुछ और, तो उनके लिए तो ये बोनस हो गया। बोनस ये था कि रदरफोर्ड जब अपने मॉडल को समझा रहे थे तो उन्होंने एक नई चीज को डिस्क्राइब कर दिया कि भाई ये भी होता है, यानी एटम के अंदर न्यूक्लियस होता है, एटम के अंदर न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस की वजह से ही इनके मॉडल को न्यूक्लियर मॉडल का नाम दिया गया। यानी रदरफोर्ड न्यूक्लियर मॉडल में न्यूक्लियस की डिस्कवरी हुई, इसीलिए इनके मॉडल को हम रदरफोर्ड न्यूक्लियर मॉडल कहते हैं। अभी इसके पहले थॉमसन मॉडल में ऐसा कुछ नहीं था, बोर मॉडल में नहीं था, सोमरफेल्ड में नहीं था, बाकी इनके में ऐसा है क्योंकि इन्होंने न्यूक्लियस को डिस्कवर किया। दूसरी बात, रदरफोर्ड का जो पूरा का पूरा जो मॉडल है वो एक एक्सपेरिमेंट पे टिका हुआ है और इस एक्सपेरिमेंट से तो हम सभी लोग परिचित हैं। क्लास 9th से ही इस एक्सपेरिमेंट के बारे में आपको बताया जा रहा है कि वो एक्सपेरिमेंट क्या था, अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट, अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट। ये एक्सपेरिमेंट था अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट जो हम यहाँ बता रहे हैं। अब इस एक्सपेरिमेंट में रदरफोर्ड ने कुछ पहले मटेरियल इकट्ठा किया और उस मटेरियल को इकट्ठा करके अपने एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करना शुरू कर दिया। अब आप सोच रहे हो कि वो एक्सपेरिमेंट क्यों किए, क्योंकि मैंने बताया कि थॉमसन ने अपना मॉडल तो दिया, अपनी बातें तो समझाई, लेकिन सपोर्ट नहीं था क्या, कोई एक्सपेरिमेंटल एविडेंस का कोई सपोर्ट नहीं था, और इसीलिए इन्होंने सबसे पहले शुरुआत वहीं से किया कि पहले हम एक्सपेरिमेंट कर लें तब जाकर हम एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है ना। और वो एक्सपेरिमेंट कर रहे थे अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट, ठीक है। आइए, अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट जो है वो है क्या, इसको थोड़ा सा हम लोग समझते हैं। समझे तो आप हैं ही, क्लास 9th या और भी जहां पढ़े होंगे। अल्फा पार्टिकल सही छाप नहीं है, इसको हम हटाते हैं, दूसरा छाप। अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट, अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट। अब इस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने किया क्या था, उन्होंने एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट लिया, जो आप पहले से ही जानते हो रेडियो एक्टिव एलिमेंट, और इस रेडियो एक्टिव एलिमेंट से अल्फा पार्टिकल्स निकलते हैं। रेडियो एक्टिव एलिमेंट का मतलब ये होता है कि ऐसा एलिमेंट जिसमें से कुछ विशेष, कुछ स्पेशल टाइप के जो रेज हैं वो अपने आप निकलते रहते हैं, तो ऐसे एलिमेंट को हम नाम देते हैं रेडियो एक्टिव एलिमेंट। तो रेडियो एक्टिव एलिमेंट में से ये अल्फा पार्टिकल्स निकल रहा है, ठीक है ना। और इस अल्फा पार्टिकल को कहाँ फॉल कराया गया, एक थिन गोल्ड फॉयल। ये एक्सपेरिमेंट किया इसने, रदरफोर्ड ने, और इस थिन गोल्ड फॉयल के चारों तरफ एक स्क्रीन लगा दिया, और वो स्क्रीन किसका था आप जान रहे हो, जिंक सल्फाइड स्क्रीन। ये जो स्क्रीन था ये जिंक सल्फाइड स्क्रीन था, और इस स्क्रीन से इन्होंने चारों तरफ से इसको कवर कर दिया, ठीक है ना, ताकि अगर यहाँ पर ये स्कैटरिंग होगी तो यहाँ पर एक लाइट प्रोड्यूस होगा स्क्रीन पर, और जैसे ही स्क्रीन पर लाइट बनेगा
हमको पता चल जाएगा भाई यहाँ पर कोई स्कैटरिंग हुआ है या यहाँ पर अल्फा पार्टिकल्स में स्कैटरिंग होना शुरू हो गया है, ठीक है ना। ये है रेडियो एक्टिव सोर्स या रेडियो एक्टिव एलिमेंट, कह लीजिए रेडियो एक्टिव एलिमेंट, और ये है अल्फा पार्टिकल्स इसमें से निकल रहा है, और इस अल्फा पार्टिकल्स को ये एक स्लिट, ये स्लिट मीन्स दरार होता है, वहाँ से पास किया गया और ये रखा गया है थिन गोल्ड फॉयल, थिन गोल्ड फॉयल, और ये है जिंक सल्फाइड स्क्रीन, जिंक सल्फाइड स्क्रीन। यानी इस एक्सपेरिमेंट में आप देख सकते हैं कि इन्होंने क्या किया कि अल्फा पार्टिकल को कहाँ फॉल कराना शुरू कर दिया, थिन गोल्ड फॉयल के ऊपर, और जैसे ही उन्होंने ये किया स्कैटरिंग होना शुरू हो गया। अब इसमें क्या क्या चीज़ें इनको आगे मिली इसके बारे में आगे आपको मैं बताने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा, क्लियर।